हेलो फ्रेंड ए भिडियो आम डिस्कसन करवा कि ड्राई कफ और वेट कफ भितर डिफरेन्स कौन तापाई कौन बेस्ट मेडिसिन आ कफ आमर बने कहीं आउठी बने आमती आम बॉडी बाहर आ कौ कफ सिरप तापाई बेस्ट आपन को सब ये भिडियो जना पड़ो। तो आप वीडियो को लास्ट पर्यंत देखूँ, बहुत इंटरेस्टिंग हबार अच्छी मुझे सब कथा कहबी। तो प्रथम आम डिस्कसन करवा एक वेट कफ कहते आ एक ड्राई कफ। ड्राई माने सुखिला काश ओडिया कहती, आ वेट कफ माने कौन ना ये आमर कफ बाहर जहाँ को आम म्यूकस बोली कहते, म्यूकस थाए। तो देखती आम नॉर्मल फिजियोलॉजी फास्ट बुझा ये चित्र को देखो, ये गोटे लंग्स चित्र जमी बनाया हो लंग्स दुईटा लंग्स आमर अच्छी। तो ये आमको गोटे विंड पाइप बोली कहते जो गोटे पवन आसे आ विंड पाइप रे प्रत्येक जो आमर ट्यूब अच्छी पाइप अच्छी पाइप भितर बहुत गुड़ाक सिलिया थाए। नॉर्मल फिजियोलॉजी कौच बर्तमान आपको ठंडा है नहीं, नॉर्मल लोकर ठंडा है नहीं, तो या भितर सिलिया थाए। तो सिलिया कौन करना सब एमती मूवमेंट करें जोटा कि आपन कौन करे ना नॉर्मल जो आप देखिए सकाल को गोटे खंडी काश हुए काश हेल्ले आपंकर किसी जो जो कफ बाहरी आसे फिंगी दिखते सकाल सकाल कहीं ना जो आम दिन सारार जी ओलिया आवर्जना या भितर पशि थी, ठीक अच्छे सी कौन हम ना धीरे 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 म्यूकस साहाଯ୍य ये जगह आसिक पहुँची जीव। तो ये कौन हम ना आमर जो डस्ट पार्टिकल है माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिते भी सब अच्छा सब आसिक साइड्रे लगिजे। तो जो आम सडन आमर गोटे काशी दिखती काश हो जाए, काश हो सब अलिया आवर्जना बाहर जाए। मैंने अलिया आवर्जना माने कौन आम भीतर थाए म्यूकस थाए, म्यूकस थाए। म्यूकस काम हो कौन ना जो पार्टिकल आम जो रास्तार जाऊँ आम तो सब मास्क पिंधुना कि फिल्टरेसन एयर नौना, तो आम वायु जो जाऊँगी तो से वायु कौन हो ना बहुत गुड़ाक डस्ट पार्टिकल रोचे, से डस्ट पार्टिकल कौन हो ना आमको प्रॉब्लम कराऊँच डस्ट पार्टिकल आम जदि सेल भितर को जीव तो सी ताले बहुत प्रकार इन्फेक्शन करेबो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आम जदि ब्लड भितर को जीव ताहले बहुत प्रकार असुविधा बा इन्फेक्शन करेबो। तो सेति पई येठी से माने कौन होउछन्ती ना ट्रैप हो जाउछन्ती, ए जो म्यूकस अच्छी ट्रैप हो जाउछन्ती। यदि नॉर्मल मनीष अच्छी ट्रैप हो गला आम कौन कल सकाल गोटे काशी देले सी कौन है ना ये बाटे देकी आम पार्टी बाटे देकी बाहरी गला, ठीक अच्छे। तो नॉर्मल फिजियोलॉजी कौन ना केमिति आम बॉडी काम करे ना ये बाटे वायु आसो, वायु आसिक ये जो गोले गोले देछि एको आलुभिलाई कहते। तो या चारिपटे कौन ना ब्लड वेसल थाए। तो ब्लड वेसल आम बॉडी भितर जिते भी ब्लड वेसल अच्छा एक कैपिलारी बोली कहुए। ये कैपिलारी कौन हुए ना एक्सचेंज हुए ऑक्सीजन ऑक्सीजनटा बाहर आसता है, ये बाहर ऑक्सीजन ब्लड भितर को जाए। जब मुझे कहबी ब्लडर जो या भितर ब्लड अच्छी ब्लडर पाइप आर्टेरी भेन कैपिलारी एटा सब कैपिलारी था छोट छोट माइक्रो। तो ये कौन हम ना ऑक्सीजन कौन हम ना सेल भितर ब्लड पाखक आसो आ कार्बन डाइऑक्साइड कौन कर ना आल्विलाई देकी पुणी बेट देकी बॉडी बाहर जीव, ठीक अच्छे। किंतु जितेबाला ठंडा हुए यहाँ नॉर्मल फिजियोलॉजी ब्लड आम ऑक्सीजन मिलूँ यहाँ अलग कथा। किंतु जो ठंडा हुए कौन हुए देख जो आम कहते निमोनिया होगला अत्यधिक ठंडा होगला माने लंग्स रो इन्फेक्शन हम ये बैक्टेरिया माने ये ग्रो करेंगे। जदि बैक्टेरिया माने ग्रो कर आमर जो इम्यूनिटी सिस्टम अच्छी ताकू मारला पर से कौन करेंगे जाम करेंगे म्यूकस सिक्रेशन करके म्यूकस लगिजे बहुत गुड़ाक बैक्टेरिया लगिजे। जो लगिजे आम इम्यूनिटी सिस्टम ताकू मार पुणी म्यूकस लगे एमती ही मोटा आकार बनी जाए, ठीक अच्छे। एमती मोटा आकार बन जाए तो से आमर कौन हुए ना कफ हो जाए अधिक परिमाण आम बॉडी ताकू म्यूकस सिक्रेशन कर चलो ये कौन हम मोटा ही चलो। तो से आम तो काशती आम बॉडी को सिग्नाल जाए एठू कौन हो ना ब्रेन को सिग्नाल जीव, ब्रेन को सिग्नाल जीव कि काश हवा दरकार। तो काश हेले ये कौन हम ना ये जी थी ये सब आम पार्टी बाटे बाहर जीव, ठीक अच्छे। एमती नॉर्मल जो ठंडा हुए अत्यधिक ठंडा हुए ये बाटे ही म्यूकस गुड़ाक बाहरिकी बाहर को आसती आईठी ही इन्फेक्शनटा होता है। जो बहुत मात्रा इन्फेक्शन हुए ताले एमती कफ बाहर जाए। बुझीगला कफ केमती बनुची जो आम म्यूकस जोटा कहते म्यूकस केमिति बनुची। एमती बनी सारा पर बर्तमान आम पढ़ा, ठीक अच्छे। आम बर्तमान पढ़ा कि ड्राई कफ कौन वेट कफ कौन। तो बेले बेले कौन हुए ना ये जो इन्फेक्शन है इन्फेक्शनटा बहुत कम परिमाण हुए आउ कफ बने ना, जहाँ भी बने बहुत कम परिमाण बने। आम ताको कहती ना खाली खाली मत काश हो मत ड्राई कफ हो सुखला काश हो ये खाली मेसेज पठेद ब्रेन को ही कौन गोटे डिपोजिट है कौन गोटे अटकिला तुम बाहर कर। तो से रिफ्लेक्स एक्शन है कि काश
हवा स्टार्ट है तो तापर काशरू आपंकर बाहरी गला किंतु किसी ना जेहेतु किसी बाहरलानी किंतु जो इन्फेक्शन सिवियर हो थंडा हो कि आपणकर माने बैक्टेरिया होता कि भाइरस होता जहाँ भी हो ये इन्फेक्शन है माने अधिक परिमाण में कफ बाहर ताको आम ड्राए वेट कफ बोली कही था। तो बर्तमान कथा आसला आमे जो मेडिसिन खाइबा को मेडिसिनटा बेस्ट हम हम देख मार्केट रे बहुत प्रकार मेडिसिन मिलूँ अलग अलग ना रे किंतु तार जो कंपोजिशन अच्छी पाखापाखि सिमिलार देख मुझे कहबी ड्राए कफ्र किसी मेडिसिन आउ से केमती काम कर वेट कफ्र किसी मेडिसिन तार केमती काम कर देख वेट कफ्रे जब आम डिस्कसन करा कहीं भेरी पपुलार जोटा आप कर आस्कोरिल एसएफ सुगर फ्री अच्छी किसी सुगर फ्री आसुना किसी आसूँ सुगर फ्री ठीक अच्छे आस्कोरिल तो या द्वारा जो कंपोजिशन अच्छी आम से कंपोजिशन विषय कथा कि ये केमिति आम काम करुच्ची कंपोजिशन देख तो बर्तमान आम डिस्कसन करवा आस्कोरिल एसएफ जोटा बहुत ही फेमस जदि आपन को कौन हो ना माने काशरे कफ पड़ुची काशरे काश है बेलू बहुत गुड़ा कफ बाहर ताहले कफ को क्लीयर करने ये हूँ बेस्ट मेडिसिन जोटा कि यही कंपोजिशन आपड़ देखिए टर्ब्यूटालिन सल्फेट ब्रोमहेक्सिन आउ हाइड्रोक्लोराइड एंड माने ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड आ गुआनोफेनासिन एक्सपेक्टोरेंट तो ये जो कंपोजिशन अच्छी ये गोटे कंपानी ग्लेनमार्क से या ना हूँ कौन है ना आस्कोरिल एसएफ हो बुझीपारे आस्कोरिल एसएफ हो तो से भाया यहाँ हूँ कौन मेनली वेट कफ माने जोटा काशरे कफ पड़ुची किंतु आपड़ जदि माने काश सिरप नौ या द्वारा केवल थंडा कमियो ना यहाँ केवल काश को बंद करने और काश को माने कफ को बाहर करने तो से आपको आंटीबायोटिक खाया पड़ो जब कौन प्रकार थंडा आसोसिएटेड जिनस हो किंतु जदि आपन को कौन प्रकार एलर्जेंट धूली ये अलग किसी कारण आपको काश हो कफ पड़ूनी ताप आप स्टार्टिंग रु कम पैसार आरंभ करेंगे यहाँ जहाँ कहते रापिटसटा ये जो मेडिसिन आपन ताको स्टार्ट करें स्टार्टिंग रु रापिटस आपन खाइले आपनकर कौन हम ना ये कफ सप्रेसन माने कफ सेंटर सप्रेसन ब्रेन को जो मेसेज पठाऊला ये कि ब्रेन जाकि कफ हम मैंने सब माने काश हम से काश को ये बंद करदेव प्रथम जदि ये आपणकर माने खाली कफ माने काश हो किसी प्रोडक्ट बाहर ना ताले आप यहाँ को फास्ट ट्राए करेंगे किंतु जब ताठू आउ सीवियर कंडीशन होपण को कौन सीवियर कंडीशन हो कि अधिक ठंडा होची आखि नाक बंद हो जाउची माने बहुत जोर माने काश होची ता सहित आखिरु पानी बाहरुची तो नाक चोक हो जाउची तो ये कंडीशन है आप आस्कोरिल डी को ट्राए करेंगे तो दुईटा सेम कंपानी से सेम भाया देखा जाउची यार होची कौन ना वेट कप एसएफ सुगर फ्री एटा भी सुगर फ्री बट एटा ड्राए क्रप ड्राए है ड्राए कप को ट्राए करेंगे बेस्ट तो या भर जो भी कंपोजिशन अच्छी आप देखी दिंतु से कंपोजिशन अलग जेकोसी कंपानी ने भी काम करियो किंतु यही कंपोजिशन हवा दरकार हेले कौन हम ना आपन को बेस्ट रिजल्ट दब ठीक अच्छे ड्राए कप तो या भी जो कंपोजिशन अच्छी तार काम हो कौन नाक जो आपंकर बंद हो जाऊ नाक माने जो लिवोसेट्रोजिन जमी काम अच्छी नाक पाखर जो पानी गड़ुथ सी ताकू भी बंद करदेव यार काम हो जदि ये दुईटा काम कर सारापर किंतु आपण बहुत स्मोकिंग करती तो स्मोकिंग रे आपन को कफ हुए सकाळु सकाळु बहुत जोरे कफ हुए कहीं स्मोकिंग रे बहुत प्रकार कथा अच्छी आप वीडियो कले बहुत लंबा हम तो पूर्वर वीडियो अच्छी स्मोकिंग उपर बनई केमिति तांको प्रॉब्लम हुए तो सेटा देखिपारे तो मु स्मोकिंग कथा कहूँ यदि स्मोकिंग रे किसी प्रॉब्लम हो स्मोकिंग करछन्ती आपण रेगुलारली तापर काश होची आपण को लुपिटस सीपीएम आपण जदि व्यवहार करेंगे यहाँ बेस्ट ये जो स्मोकिंग जो मैंने कर जदि अत्यधिक व्यवहार करेंगे ताहले तांको बहुत ही माने रिलीफ मिलवा कफ माने जो काश हम ना काश बंद हो तो ये तीनटा चार्टा मेडिसिन ये सुखिला काश देखी तो ये केमिति कौन खाइबे प्रथमे समस्त को आपण जदि छोट पिला आपण 5 ml खाई पारे जदि बड़ पिला 10 ml खाइबे दिन दी थर लेखा एटा को भी सब खाई पारे किंतु ए भी सेमती एटा होची कोन ना जो माने आमर कौन कहते वेट कफ जहाँ को आम प्रोडक्टिव कफ कहते कफ जोटा जहाँ को बाहर तो ताकू जदि यहाँ खाइबे एटा कौन कर ना 10 ml लेखा खाइबे जदि बड़ पिला 5 ml खाइबे छोट पिला दिन दी थर ठीक अच्छे तो आप एमती खाई
ठीक हो पारे किंतु आंटीबायोटिकटा मस्ट खाइबे जदि आपन को कौन अच्छी ना वेट कफ अच्छी आंटीबायोटिक खाइबे ड्राए कफ्रे ये जिनस खाइले आपन को ठीक हो ठीक अच्छे जदि याठू अधिक किसी कन्सिक्वेन्स हुए ताहले आपन डॉक्टर सहित कंसल्ट करूँ ठीक अच्छे तो एत बड़ वीडियो देखते बहुत बहुत धन्यवाद आपको केमती लगे इनफर्मेशन कमेंट माध्यम निश्चित जनइबे थैंक यू।